નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાશાળામાં ધોરણ આઠના હિન્દી વિષયની નવી સ્વ પોથીના ભાગ નંબર છના પાઠ નંબર છ તુફાનકી ઓર તેમનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે આ વિડિયોની અંદર જોઈશું આ વિડિયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને પણ જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે તેમની જે નવી સ્વ પોથીનું સંપૂર્ણ पोस्टर पर अँलू है शुरुआत करिए तमने सौ प्रथम सारांश आपेलो जो ये प्रश्न एक असही विकल्प के विकल्प के सामने चोरस बॉक्स में खरा का निशान कीजिए नंबर एक कवि के हृदय में आज क्या उठा है तूफान नंबर बी किसने कभी हार न मानी है कवि ने नंबर तीन जीवन में किसका प्यार कभी कभी मिलता है तूफानों का नंबर सात चार सातों सागर पार करने का मतलब क्या होता है असंभव कार्य करना प्रश्न निम्नलिखित के उत्तर एक वाक्य में लिखिए नंबर कवि पतवार को किस और घुमाने को कहते हैं कवि पतवार को तूफानों का सामान करने के लिए अपनी पतवार को उसी दिशा में घुमाने को कहते हैं नंबर बे समुद्र में क्या हो रहा है समुद्र में बड़े जोर का तूफान उठ रहा है नंबर इस अधंड में साहस तोलने का अर्थ क्या है इस अघंड में साहस तोलों का अर्थ है कि यह तुम्हारे साहस की परीक्षा का समय है ऐसे कठिन समय में ही मनुष्य को अपने आप को परखने का मौका मिलता है नंबर चार सागर भी तो यह पहचाने में क्या पहचानने की बात है सागर भी तो यह पहचाने इस वाक्य में मनुष्य के साहस और शक्ति की बात कही गई है कवि कहना चाहता है कि ऐसी कोई कठिनाई नहीं है जिसका हल मनुष्य के पास न हो नंबर पाँच कवि ने यह असीम किसे कहा है कवि ने यह असीम मनुष्य के आत्मशक्ति और साहस को कहाँ है प्रश्न बे ब निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए नंबर एक समस्या आने पर हमें क्या करना चाहिए समस्या आने पर हमें धीरज और शांति से मुसीब मुसीबका मुसीबत का सामना करना चाहिए हमें भयभीत नहीं होना चाहिए नंबर बे कवि ने नाविक को पतवार तूफानों के ओर घुमाने के लिए क्यों कहा नंबर त्रण कवि ने मनुष्य की कौन कौन सी विशेषताएं बताई है नंबर चार जवार क्या क्या उठा है नंबर पांच समुद्र ने कैसा रूप धारण किया है नंबर छह कवि ने मनुष्य को मिट्टी का पुतला क्यों कहा है नंबर सात माझी कब तक कार्य करता है प्रश्न त्रन निम्नलिखित तो पंक्तियों का भावार्थ अपने शब्दों में लिखिए नंबर एक आज सिंधु ने विष उगला है लहरों का यौवन मचला है आज हृदय में और सिंधु में साथ उठा हो जवाड़ो भावार अमने आपेलु नंबर बे लहरों के स्वर में कुछ बोलो इस अधन में साहस तोलो नंबर त्रन यह असीम निज सीमा जाने सागर भी तो यह पहचाने नंबर चार सागर की अपनी क्षमता है पर माझी भी कब थकता है जब तक सांसों में स्पंदन है उसका हाथ नहीं रुकता है प्रश्न नंबर चार चित्र शब्दों की मदद से कहानी लिखिए कहानी लगवा नीचे, जो कहानी सुंदर अक्षरे लिखी सको प्रश्न नंबर पांच निम्नलिखित तो वक्यों में से विशेषण पहचान कर उनके प्रकार लिखिए नंबर एक मुझे चार मीटर कपड़ा चाहिए विशेषण चार संख्यावाचक नंबर ओम भला लड़का है भला गुणवाचक नंबर त्रन वह आदमी कहाँ जा रहा है वह सर्वनाम नंबर चार शाम का वजन दुगना हो गया है दुगना परिमाण वाचक नंबर पांच रामू थोड़ी चीनी लेकर आया थोड़ी परिमाण वाचक नंबर छ रामू कई दिनों से भूखा है कई संख्या वाचक प्रश्न नंबर छह कहावत के अर्थ के बारे में उचित जोड़ मिलाइए जो पहलू से उल्टा चोर कोटवाल को डांटे तो जब उसे अपराधी द्वारा निर्दोष को धमकाना न रहेगा बास न बजेगी बासुरी झगड़े के मूल को नष्ट कर देना चार दिनों की चांदनी फिर अंधेरी रात तो थोड़े दिनों की मौज फिर वही कष्ट अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत तो अवसर चुकने के बाद पछताना बेकार है नाच न जाने आंगन टेढ़ा अपनी योग्यता का दोष दूसरों पर थोपना कोयले की दलाली में हाथ काला बुरे के साथ रहने पर बुराई मिलती है प्रश्न नंबर सात आपके गांव में बाढ़ आए तो उस समय आप क्या करेंगे गांव छोड़कर चले जाएंगे या गांव वालों की मदद करेंगे कक्षा में चर्चा करके अपने विचार कारण सह लिखिए तो तमो जवाब अँ तक आपेलो जो तब जी सको प्रश्न नंबर आठ कविता को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखे जाए कई रीते हैं जैसे वाँची प्रश्नों जवाब लखवा है जो है नंबर एक कविता में चांद के लिए कौन सा शब्द प्रयोजित किया गया है शशि नंबर बी इस कविता में मृत्यु का शब्द कौन सा है जीवन नंबर नंबर पीछे चीर निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर लिखिए नंबर एक कवि क्या नहीं चाहता है कवि न तो हमेशा रहने वाला सुख चाहता है और न ही हमेशा रहने वाला दुख नंबर बे जीवन पूर्ण कब बनता है सुख दुख मिलन से जीवन पूर्ण बनता है नंबर तरण जीवन के बारे में कवि के क्या विचार है कवि के अनुसार जीवन सुख और दुख के बीच संतुलन से परिपूर्ण और सार्थक होता है केवल सुख या केवल दुख से जीवन पीड़ादायक बन जाता है नंबर चार इस काव्य का उचित शीर्षक दीजिए जीवन का संतुलन तो विद्यार्थी मित्रों फिर अपने मिलीशू બીજા નવી સ્વ અધ્યયન પોથીના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આ વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે